देखो, स्टेनलेस स्टील का है ये, 2 लीटर में है और 2025 में ये बना हुआ है। और पैकिंग आप जब देखोगे तो देखो, मतलब बहुत बढ़िया पैकिंग कर रखी है। कि ऐसे में पैक किया हुआ है कि बाहर नहीं निकल सकता। ये बहुत अच्छे तरीके से पैक कर रखा है इन्होंने। तो चलिए अभी इसको हम खोलते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये कुकर कैसा है और दिखने में कैसा है और फिर यूज़ करने में कैसा रहेगा, है ना। इसको फाड़ लेते हैं। इधर से रह गया। देखो, खोलने के बाद में ये ऐसे पैक कर रखा है। ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल है इसका, और ये उसका ढक्कन है कुकर का। ये बहुत अच्छे से पैक किया हुआ है और सब साथ में डाली हुई है इसमें सीटी। बीच में ये हो गया और ये अलग कुकर है। ये सिर्फ 2 लीटर का है, छोटा कुकर आता है। ये खाना बनाने के लिए बेस्ट है। इसके अलावा इसके अंदर कुछ भी नहीं। ये कुकर, तो ये इसका ढक्कन है जो मतलब बड़ा होता है क्योंकि बाहर की तरफ है ये लगता है उसमें। और ये रबड़ है जो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का लग रहा है। और ढक्कन भी आप देखोगे थोड़ा भारी है, मतलब ये सीटी भी दूसरे तरीके की है, थोड़ी दिखने में काफ़ी अच्छा है। पैकिंग देखो, इसको पन्नी में लिफाफे में किया हुआ है। जिसको भी देखते हैं निकालने के बाद देखो चमक रहा है पूरा। ये इसका काफ़ी भारी है ताकि खाना जलेगा नहीं इससे। और चौड़ा है ये थोड़ा, धोने में आपको ऐसे दिक्कत नहीं आएगी। अच्छे तरीके से बनाया हुआ है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा गाइस कैसा लगा आपको। ये यहाँ का पकड़ने का भी है देखो, तो काफ़ी अच्छा है। ये बड़ा नट लगा रखा है और बहुत अच्छे से पैक कर रखा है इसे।